हेलो, दिस इज़ माय सेकंड व्लॉग और इसमें मैंने की है आइडिया से ऑनलाइन शॉपिंग और मेरा पार्सल आ चुका है। अब मैं आपको ये पार्सल खोल के दिखाऊंगी कि ये मेरा ड्रेस कैसा है। मैंने सीजर दी थी लेकिन जब मिली तो फिर मैंने हाथ से खोलना शुरू कर दिया। पार्सल को ओपन किया तो अभी ओपन कर रही हूँ, देख रही हूँ कैसा हो रहा है। बहुत मुश्किल से ओपन हो रहा था मुझसे, तो देखते हैं हम। ये रसीद थी मेरी जब मैंने परचेज़ किया उसके ऑर्डर की, और ये है मेरा ड्रेस जिसको मैं काफ़ी अर्से से देख रही थी ऑनलाइन और मुझे ये बहुत अच्छे प्राइस में मिल गया है। आइडिया के कपड़े काफ़ी अच्छे होते हैं। अब मैं इसको ओपन करूँगी, आपको मैं दिखाऊँगी। ये 2 पीस है और ये है शर्ट, इसकी टैग है। ये शर्ट देखिए कितनी खूबसूरत है, इसके कलर बहुत प्यारे हैं। कपड़ा काफ़ी अच्छा था, एम्ब्रॉयडरी काफ़ी अच्छी हुई है। दिस लुक्स सो नाइस। और ये इसका ट्राउज़र है जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से स्टिच हुआ है, काफ़ी अच्छा है ट्राउज़र है। एंड ये मैं आपको ड्रेस दिखा रही हूँ, बैन गला है और ये इसकी एम्ब्रॉयडरी है, बहुत प्यारी है एम्ब्रॉयडरी। और ये इसके पासों पर भी एम्ब्रॉयडरी हुई है, एम्ब्रॉयडरी वाला नाइस लगी हुई है और एम्ब्रॉयडरी सिर्फ दामन पे हुई है। ये जो मैन है उस पर भी लगी हुई है। दिस इज ट्राउज़र। ये क्लोजर लुक है, ये किसी को पिछले में नज़र ना आया तो उसके लिए। और ये इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई है। ये आइडियाज़ का टैग, मैं हमेशा देखती हूँ टैग लगाओ क्योंकि ये क्लेम्स में बहुत हेल्प करता है। प्रोडक्ट के साथ टैग होना ज़रूरी है। और ये एम्ब्रॉयडरी इसके दामन पे हुई है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।